क्या आपको पता है कि किसी और को जमाई लेते देखकर आपको भी जमाई क्यों आने लगती है? इसे कहते हैं मिरर न्यूरॉन्स। हमारे दिमाग में ऐसे सेल हैं जो दूसरों को देखकर वैसे ही फील करते हैं। ये एम्पैथी की निशानी है। साइंटिस्ट का कहना है कि जो लोग ज़्यादा इमोशनल और एम्पैथेटिक होते हैं उन्हें जमाई जल्दी आती है। क्या इस वीडियो को देखकर आपको जमाई आई? सच बताइएगा। शुक्रिया।